अस्सलाम वालेकुम। ये एक साइकिल ये मेरे पास आई है तैयार होने के लिए। एक तो इसके ये बुश डालेंगे, ये लूजंग देखें आप इसकी। एक पैडल डालेंगे, इसके बुश डालेंगे यहाँ पे, बाकी आयल वगैरह कर देंगे इसको। जब ये तैयार हो जाएगी इसको भी आप दिखाएंगे। आप ये साइकिल भी दिखाई थी आपको, ये चेक कर लें, ये मुकम्मल हो गई है। इसके पैडल डाल दिए हैं, इसमें बुश नए डाल दिए हैं दोनों साइडों पे। आप व्हील की रनिंग चेक कर सकते हैं आप। इसका हैंडल लूज था, वो भी ठीक हो गया। बैरंग में आयल वगैरह डाल दिया, ये चेक कर सकते हैं।